भोपाल इंदौर मार्ग पर सीहोर जिले के आष्टा के नजदीक स्थित वीआईटी कॉलेज में शुक्रवार रात 3 बजे विद्यार्थियों ने हंगामा कर दिया। कॉलेज परिसर में तोड़फोड़ करने की भी सूचना मिली है। कॉलेज के अधिकारी की गाड़ी भी तोड़ दी गई है। विद्यार्थियों की नाराजगी का कारण कैंपस में पेयजल संकट बताया जा रहा है। विद्यार्थियों के हंगामे के बाद कॉलेज ने ग्रीष्मकालीन अवकाश की घोषणा कर दी है, जबकि आज से उनकी परीक्षा शुरू होने वाली थी। जानकारी के अनुसार पानी की कमी को लेकर विद्यार्थियों ने हंगामा किया। हालांकि कॉलेज प्रबंधन इससे इनकार कर रहा है। बताया गया है कि इसमें कॉलेज के अधिकारी का वाहन भी क्षतिग्रस्त हुआ है। विद्यार्थियों की ओर से यहां तक कहा जा रहा है कि उनको कॉलेज प्रबंधन ने ईमेल भेजकर कहा है कि ज्यादा मिर्ची की चीज ना खाएं, जिससे पानी का उपयोग काफी कम हो।